इतना कर जरा हुन आंधी चली खड़ी है जोर दी इंदे को से उतो जरा बिल्कुल झाड़ा वदे ए देख सकते ए इतना करे जरा या कई झाड़े ते ई बनो जरा इतना ए जोर दी आंधी चली खड़ी है इन देखो इन देखो सही इन देखो ई बनो ओए इन देखो सही ए सामने खजियां देखो हल दे इन देखो सही ओए होए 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 इन देखो भी बार झाड़ी जोर दाए ते अंधारी भी जोर दी इन देखो ये तो चेक करो वासी वाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वीवर मैं हकनीवाज तो सने पर यूट्यूब चैनल हकनीवाज खान आज दा व्लॉग जरा मजेदार दिवाना लाते आज दा जरा व्लॉग है ओ सी तो पूरा देखने सही इतना कर जरा बस ये देखो सही ये सामने इतने दा पानी थिया खड़े अग हम चलते हैं अग दा जरा भी ओ सी तो दिखने ए सामने नलका जरा लगा खड़े मस्जिद दे नाले ते मस्जिद दे विच सही हुन जरा टूटे लग चुके हैं वो सही ए सामने सड़क सिंह चेक करो ए यकी जरा पानी नाल यो थी खड़ी भरी खड़ी हुन सही टाइम जरा है तकरीबन 5:30 दा जले सारे कोल बारिश ये हुमरे तकरीबन 9 9:30 दा टाइम है लाया तले लाया हां चलो सही हां चलो ओ खाड़ो ये थैंक यू आज दी वीडियो दा एंड ते वाला मैं सुनने वीडियो दे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज बाय बाय।